क्षेत्र में लंबे समय से खराब पड़ी चंबा घाट बसाल सड़क को लेकर जनता को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा था। सड़क पर बड़े बड़े खड्डे और खस्ताहाल स्थिति के कारण लोग जान जोखिम में डालकर आवाजाही करने को मजबूर थे, लेकिन संबंधित विभाग और सरकार की ओर से कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया। इसी के चलते आज किसान मोर्चा महामंत्री अभिलाष ठाकुर ने नेतृत्व में स्थानीय ग्रामीणों के स्वयं आकर सड़क की मरम्मत का कार्य किया। कठार से तारी भाई ने अपने टिप्पर के माध्यम से बसाल रोड पर मिट्टी डलवाकर खड्डों को भरने में अहम योगदान दिया। इस जनहित कार्यों में विशाल गांव से रविंदर उर्फ रब्बा, राखा, पवन कुमार और अभिलाष वर्मा ने भी सक्रिय सहयोग किया। किसान मोर्चा महामंत्री अभिलाष ठाकुर ने कहा कि जब सरकार जनता की मूलभूत समस्याओं की ओर ध्यान नहीं देता, तब समाज को एकजुट होकर समाधान निकालना पड़ता है। उन्होंने प्रशासन से मांग की कि इस सड़क का स्थायी और गुणवत्तापूर्ण मरम्मत शीघ्र करवाई जाए, ताकि भविष्य में लोगों को परेशानी का सामना न करना पड़े।